एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों नया वीडियो और यूजेड व्हीकल्स के साथ। दोस्तों आप जो व्हीकल्स देख रहे हैं यह टिफर है और टाटा का ब्रांड है। बिल्कुल रनिंग कंडीशन और अच्छा कंडीशन में यह टिफर सेल के लिए अवेलेबल है। आप इस टिफर को परचेज़ करके अपने यूज़ के लिए ले जा सकते हैं। लो बजट में कम प्राइस में यह टिफर आप सेल के लिए अवेलेबल है। दोस्तों आप इस टिपर को परचेज़ करके अपने यूज़ के लिए ले जा सकते हैं। और फ्रंट साइड से भी देख सकते हैं इस टिपर का कंडीशन दोस्तों, जो कि सामने से यह दिखाई दे रहा है। दोस्तों अगर किसी भी तरह का कंस्ट्रक्शन कंपनी में चलने वाला मशीन हो या फिर व्हीकल्स आपको ख़रीदनी हो या फिर बेचनी हो तो कमेंट और सब्सक्राइब सबसे पहले करें, क्योंकि इस तरह का ही अपडेट लेके आते हैं दोस्तों। और अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचे इसलिए आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। और किसी भी मशीन का आपका रिक्वायरमेंट हो तो एक बार ज़रूर कमेंट कर ले दोस्तों। इस टिपर का टायर कंडीशन का बात कर लेंगे तो 70% तक है टायर कंडीशन। और फ्रंट साइड से भी देख सकते हैं कंडीशन। बात करते हैं दोस्तों इस टिपर का पेपर का, तो पेपर में आरसी कार्ड और इनवॉइस बाय हैंड है और मॉडल ईयर 2015 का है। बीमा फिटनेस रनिंग है। और टैक्स का बात करेंगे तो लाइफ टाइम टैक्स है इस टिपर का। मॉडल ईयर 2015 का। और इस टिपर का बेसिक प्राइस रखा गया है 17 लाख। प्राइस में निगोशिएबल है, आप विज़िट करके इस टिपर को परचेज़ कर सकते हैं दोस्तों। इसका लोकेशन आएगा मध्य प्रदेश भोपाल आपको विज़िट करना होगा इस टिपर को परचेज़ के लिए। वहाँ यह टिपर खड़ी हुई है और प्राइस में निगोशिएबल है दोस्तों। आप विज़िट करके इस टिपर को परचेज़ कर सकते हैं। 2015 का मॉडल ईयर और 17 लाख में यह टिपर सेल के लिए अवेलेबल है। आप इस टिपर को परचेज़ कर सकते हैं दोस्तों। मध्य प्रदेश भोपाल। धन्यवाद।